માયા વેબ પોર્ટલ સામાન્ય લોકો માટે ટનલાઇન ટ્યુશન વર્ગો લેવા માટે તૈયાર છે. ખૂબ જ સરળતાથી રોબનલાઇન રોબોટિક્સ વર્ગો લો, આવક મેળવો. આપણા દેશમાં ઘણા પ્રતિભાશાળી ટ્યુશન શિક્ષકો છે. ગૃહિણીઓ અને બેરોજગારો ખૂબ જ ઓછા ભાવે ટ્યુશન ક્લાસ લઈને ગુજરાન ચલાવે છે. જ્યારે કોવિડની માંદગી આખી દુનિયામાં આવી ત્યારે બધાએ ઓનલાઇન વર્ગો તરફ વળ્યા. ઘણા કોર્પોરેટ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશનોના આગમન સાથે ઘણાએ તેમના વિદ્યાર્થીઓ ગુમાવ્યા છે. ક્લાસેસ ઓનલાઇન વર્ગો લઈ શકાતા નથી કારણ કે મોટી રકમ માટે વેબસાઇટ બનાવી શકાતી નથી. જો કે આ પ્રકારના હોમ ટ્યુશન શિક્ષકો માયા પોર્ટલનો ઉપયોગ કરીને ખૂબ ઓછા માસિક દરે ક્લાસેસ ઓનલાઇન વર્ગો લઈ શકે છે. એકવાર તમે તમારા વર્ગોની વિડીયોઝ રેકોર્ડ કરી લો અને તેમને આ જાદુઈ પોર્ટલ પર સૂચિબદ્ધ કર્યા પછી તમે આવતા વર્ષે ફરીથી આ વર્ગોનો ઉપયોગ કરી શકો છો. ક્લાસ લીધા પછી પાછળથી ક્લાસ લેવાની જરૂર નથી. વધુમાં તમે માયા પોર્ટલ દ્વારા ઝૂમ એપ્લિકેશન અને ગૂગલ મીટ દ્વારા સરળતાથી જીવંત વર્ગો લઈ શકો છો. તમારા વિદ્યાર્થીઓ સિવાય અન્ય દૂરના વિદ્યાર્થીઓ પણ તમને આ પોર્ટલ દ્વારા શોધી શકે છે. તેમને પણ તમારા વિદ્યાર્થીઓ બનાવો. તો આ પોર્ટલની બીજી વિશેષતા એ છે કે તમને ઘણા બધા વિદ્યાર્થીઓ મળે છે. આ યુગમાં જ્યાં શિક્ષણ એક ધંધો બની ગયો છે, ત્યાં શિક્ષણ એ માત્ર ધંધો નથી એમ સાબિત કરીને તમારી કુશળતા સાબિત કરો. સારી આવક થાય કોઈની મદદ વગર હવે ડેમો અજમાવો. તમને માયા પોર્ટલનો ઉપયોગ કરવા માટે ફોન કે કોલ્સ દ્વારા પરેશાન કરવામાં આવશે નહીં. તમારે ફક્ત આ પોર્ટલનો હમણાં જ ઉપયોગ કરવા માટે ટીચર રજિસ્ટર કરવાનું છે. વધુ જાણવા આ વિડીયો જુઓ. સામાન્ય લોકો માટે માયા વેબ પોર્ટલ ઓનલાઇન ટ્યુશન વર્ગો લેવા માટે તૈયાર છે. ખૂબ જ સરળતાથી ઓનલાઇન રોબોટિક્સ વર્ગો લો, આવક મેળવો. આની વિશિષ્ટતા એ છે કે તમારે ફક્ત એકવાર વર્ગ લેવાની જરૂર છે. કોઈ પણ સહાય વિના હવે ડેમો અજમાવો. માયા ટ્યુટર્સ. પ્રશ્ન એક, કોણ ઉપયોગ કર સકતા હૈ? MyTutor.com દુનિયા ભર કે શિક્ષક ઓર સંસ્થાન ટ્યુશન લેને કે લિયે ઇસ વેબ પોર્ટલ કા ઉપયોગ કર સકતે હૈ. દુનિયા એક ઓનલાઇન ક્લાસ કી તરફ બઢ રહી હૈ, ફિર આપકે છાત્ર એક ઓનલાઇન કક્ષા મે ચલે જાયેંગે. ઓનલાઇન ટ્યુશન ક્લાસ લેને કે લિયે આપકો એક વેબસાઇટ બનાની હોગી. યહ બહોત મહંગા હૈ, લેકિન સામાન્ય શિક્ષક ઇસ વેબસાઇટ કે માધ્યમ સે બહોત હી કમ લાગત મે ટ્યુશન લે સકતે હૈ. રોબોટિક્સ ક્લાસ ક્યા હૈ? રોબોટિક્સ કક્ષાએ એક વેબ પોર્ટલ કી મદદ સે આયોજિત કી જાને વાલી કક્ષાએ હૈ, જો એક બાર લી ગઈ ટ્યુશન કક્ષાઓ કી ડિજિટલ ફાઇલો કા ઉપયોગ કરતી હૈ. વેબ પોર્ટલ પર દૈનિક કક્ષાઓ કે વિડિયો ઓર નોટ્સ કી સૂચી બનાએ. इनका उपयोग बाद में बिना कक्षाएं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाएं देने के लिए किया जा सकता है. शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है. अधिक जानकारी के लिए यह कैसे काम करता है देखें. माया वेब पोर्टल पर मैं किन विषयों की ट्यूशन ले सकता हूं? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, कर्नाटक संगीत, संगीत वाद्य यंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पीएससी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाषा अध्ययन, आप लेखांकन, मनोविज्ञान, दर्शन. यह सब विषय जैसे सभी विषयों में कक्षाएं ले सकते हैं. शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं? फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए. इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पेमेंट वॉलेट क्यूआर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं. क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उपयोग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है. शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है. माया पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मासिक किराया लेती है. अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें. क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ, बिल्कुल, आपको 7 दिन का डेमो मिलेगा. शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजीकरण करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा.
डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजीकरण करते हैं, तो आपको पहले 7 दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा। मत भूलो, यदि आप एक शिक्षक हैं, तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजीकरण करें। यदि आप एक छात्र के रूप में पंजीकरण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजीकरण कैसे करें? डेमो कैसे प्राप्त करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहाँ शिक्षक के रूप में पंजीकरण करें। पहले इस फॉर्म को भरें। नियम और शर्तें स्वीकार करें। रजिस्टर पर क्लिक करें। अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियण मेल खोलें। सक्रिय लिंक पर क्लिक करें। मेंबर लॉगिन का चयन करने के बाद अपना मेल आईडी और पासवर्ड दर्ज करें और फिर लॉगिन करें। या गूगल के साथ लॉगिन चुनें। डेमो अब तैयार है। अपनी प्रोफाइल संपादित करें। यह वीडियो देखें। अपना पाठ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं। डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उपयोग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? कृपया यह कीमत देखें। इस पोर्टल पर कितने पाठ्यक्रम सूचीबद्ध किए जा सकते हैं? पाठ्यक्रम असीमित के रूप में सूचीबद्ध किया जा सकता है। इस पोर्टल में कितने छात्रों को जोड़ा जा सकता है? आप असीमित छात्रों को जोड़ सकते हैं। क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है? आप YouTube लाइव वीडियो लिंक को सूचीबद्ध करके लाइव क्लास ले सकते हैं। अभी रजिस्टर करें और अधिक जानकारी के लिए डेमो आजमाएं। पाठ्यक्रमों को सूचीबद्ध करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक पंजीकृत हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? PDF कैसे सूचीबद्ध करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह वीडियो होंगे। आइए इन वीडियो को देखें और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं, यह छात्रों के लिए 100% मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं, लेकिन ट्यूशन फीस सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंढ सकता हूँ? पाठ्यक्रम का नाम, शिक्षण विषय, संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहाँ खोजें। यहाँ अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्क पता, व्हाट्सएप नंबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के व्हाट्सएप पर चैट कर सकते हैं, या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रहे हैं, तो आपको पंजीकरण या लॉगिन करने की आवश्यकता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉगिन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजीकरण करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजीकरण करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजीकरण करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजीकरण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्ययन नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले छात्रों को यहां पंजीकरण करना होगा। इन सभी फॉर्म को भरें।
आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें। एक्टिवेट लिंक पर क्लिक करें। रजिस्टर अब पूरा हो गया है। अब आप अपनी मेल आईडी और पासवर्ड डालकर लॉग इन कर सकते हैं। चयन करें मेंबर पहुंच। अपनी मेल आईडी और पासवर्ड से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चयन करें। उन विषयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है। इसके लिए यहां खोजें।
माया वेब पोर्टल सामान्य लोको माटे टनलाइन ट्यूशन वर्गो लेवा माटे तैयार छे। खूब ज सरलताथी रोबनलाइन रोबोटिक्स वर्गो लो, आवक मेळवो। आपणा देशमां घणा प्रतिभाशाळी ट्यूशन शिक्षको छे। गृहिणीओ अने बेरोजगारो खूब ज ओछा भावे ट्यूशन क्लास लईने गुजरान चलावे छे। ज्यारे कोविडनी मांदगी आखी दुनियामां आवी त्यारे बधाए ऑनलाइन वर्गो तरफ वळ्या। ઘણા કોર્પોરેટ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશનોના આગમન સાથે ઘણાએ તેમના વિદ્યાર્થીઓ ગુમાવ્યા છે। ક્લાસીસ ઓનલાઈન વર્ગો લઈ શકાતા નથી કારણ કે મોટી રકમ માટે વેબસાઇટ બનાવી શકાતી નથી। જો કે આ પ્રકારના હોમ ટ્યુશન શિક્ષકો માયા પોર્ટલનો ઉપયોગ કરીને ખૂબ ઓછા માસિક દરે ક્લાસીસ ઓનલાઈન વર્ગો લઈ શકે છે। એકવાર તમે તમારા વર્ગોની વિડીયોઝ રેકોર્ડ કરી લો અને તેમને આ જાદુઈ પોર્ટલ પર સૂચિબદ્ધ કર્યા પછી તમે આવતા વર્ષે ફરીથી આ વર્ગોનો ઉપયોગ કરી શકો છો। ક્લાસ લીધા પછી પાછળથી ક્લાસ લેવાની જરૂર નથી। વધુમાં તમે માયા પોર્ટલ દ્વારા ઝૂમ એપ્લિકેશન અને ગૂગલ મીટ દ્વારા સરળતાથી જીવંત વર્ગો લઈ શકો છો। તમારા વિદ્યાર્થીઓ સિવાય અન્ય દૂરના વિદ્યાર્થીઓ પણ તમને આ પોર્ટલ દ્વારા શોધી શકે છે। તેમને પણ તમારા વિદ્યાર્થીઓ બનાવો। તો આ પોર્ટલની બીજી વિશેષતા એ છે કે તમને ઘણા બધા વિદ્યાર્થીઓ મળે છે। આ યુગમાં જ્યાં શિક્ષણ એક ધંધો બની ગયો છે ત્યાં શિક્ષણ એ માત્ર ધંધો નથી એમ સાબિત કરીને તમારી કુશળતા સાબિત કરો। સારી આવક થાય કોઈની મદદ વગર હવે ડેમો અજમાવો। તમને માયા પોર્ટલનો ઉપયોગ કરવા માટે ફોન કે કોલ્સ દ્વારા પરેશાન કરવામાં આવશે નહીં। તમારે ફક્ત આ પોર્ટલનો હમણાં જ ઉપયોગ કરવા માટે ટીચર રજિસ્ટર કરવાનું છે। વધુ જાણવા આ વિડીયો જુઓ। સામાન્ય લોકો માટે માયા વેબ પોર્ટલ ઓનલાઈન ટ્યુશન વર્ગો લેવા માટે તૈયાર છે। ખૂબ જ સરળતાથી રોબનલાઈન રોબોટિક્સ વર્ગો લો, આવક મેળવો। આની વિશિષ્ટતા એ છે કે તમારે ફક્ત એકવાર વર્ગ લેવાની જરૂર છે। કોઈ પણ સહાય વિના હવે ડેમો અજમાવો। માયા ટ્યુટર્સ પ્રશ્ન એક, कौन उपयोग कर सकता है? MyTutor.com दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उपयोग कर सकते हैं। दुनिया एक ऑनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है, फिर आपके छात्र एक ऑनलाइन कक्षा में चले जाएंगे। ऑनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेबसाइट बनानी होगी। यह बहुत महंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेबसाइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। रोबोटिक्स क्लास क्या है? रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उपयोग करती हैं। वेब पोर्टल पर दैनिक कक्षाओं के वीडियो और नोट्स की सूची बनाएं।
इनका उपयोग बाद में बिना कक्षाएं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाएं देने के लिए किया जा सकता है। शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है। अधिक जानकारी के लिए यह कैसे काम करता है देखें। माया वेब पोर्टल पर मैं किन विषयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, कर्नाटक संगीत, संगीत वाद्य यंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पीएससी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाषा अध्ययन, आप लेखांकन, मनोविज्ञान, दर्शन। यह सब विषय जैसे सभी विषयों में कक्षाएं ले सकते हैं। शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं? फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए। इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पेमेंट वॉलेट क्यूआर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं। क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उपयोग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है। शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है। माया पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मासिक किराया लेती है। अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें। क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ, बिल्कुल, आपको 7 दिन का डेमो मिलेगा। शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजीकरण करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा। डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजीकरण करते हैं तो आपको पहले 7 दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा। मत भूलो, यदि आप एक शिक्षक हैं तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजीकरण करें। यदि आप एक छात्र के रूप में पंजीकरण करते हैं तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजीकरण कैसे करें? डेमो कैसे प्राप्त करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहाँ शिक्षक के रूप में पंजीकरण करें। पहले इस फॉर्म को भरें। नियम और शर्तें स्वीकार करें। रजिस्टर पर क्लिक करें। अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियण मेल खोलें। सक्रिय लिंक पर क्लिक करें। मेंबर लॉगिन का चयन करने के बाद अपना मेल आईडी और पासवर्ड दर्ज करें और फिर लॉगिन करें। या गूगल के साथ लॉगिन चुनें। डेमो अब तैयार है। अपनी प्रोफाइल संपादित करें। यह वीडियो देखें। अपना पाठ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं। डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उपयोग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? कृपया यह कीमत देखें। इस पोर्टल पर कितने पाठ्यक्रम सूचीबद्ध किए जा सकते हैं? पाठ्यक्रम असीमित के रूप में सूचीबद्ध किया जा सकता है। इस पोर्टल में कितने छात्रों को जोड़ा जा सकता है? आप असीमित छात्रों को जोड़ सकते हैं। क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है? आप YouTube लाइव वीडियो लिंक को सूचीबद्ध करके लाइव क्लास ले सकते हैं। अभी रजिस्टर करें और अधिक जानकारी के लिए डेमो आजमाएं। पाठ्यक्रमों को सूचीबद्ध करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक पंजीकृत हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडीएफ कैसे सूचीबद्ध करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह वीडियो होंगे। आइए इन वीडियो को देखें और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं, यह छात्रों के लिए 100% मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं।
लेकिन ट्यूशन फीस सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंढ सकता हूँ? पाठ्यक्रम का नाम, शिक्षण विषय, संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहाँ खोजें। यहाँ अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्क पता, व्हाट्सएप नंबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के व्हाट्सएप पर चैट कर सकते हैं। या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रहे हैं, तो आपको पंजीकरण या लॉगिन करने की आवश्यकता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉगिन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजीकरण करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजीकरण करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजीकरण करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजीकरण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्ययन नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले छात्रों को यहां पंजीकरण करना होगा। इन सभी फॉर्म को भरें। आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें। एक्टिवेट लिंक पर क्लिक करें। रजिस्टर अब पूरा हो गया है। अब आप अपनी मेल आईडी और पासवर्ड डालकर लॉग इन कर सकते हैं। चयन करें मेंबर पहुंच। अपनी मेल आईडी और पासवर्ड से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चयन करें। उन विषयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है। इसके लिए यहां खोजें।
We'll be right back.